वेलकम टू इसका मोबाइल रिपेयरिंग सोल्यूशन। तो गाइस ये मेरे पास ओप्पो का A54 मोबाइल है जिसमें कि आवाज़ का प्रॉब्लम है, साउंड बिल्कुल भी नहीं आता है। तो हम सोचे इसको फैक्टर डाटा रीसेट करते हैं। तो जीमेल अकाउंट रिमूव कर दिया है। उसके बाद सिंपली बैकअप अंडर सेटिंग में आके बैकअप अंडर रीसेट पे आना है, ऑल सेटिंग रीसेट ऑल डाटा। फिर इसका पासवर्ड हम डाल देते हैं। गाइस इसमें प्रॉब्लम ये था कि इनकमिंग कॉल पे बात होता था बट यूट्यूब पे कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा था। तो हमने सारा सेटिंग चेक किया, सब चीज़ सही था, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा था। स्पीकर भी इसका सही है। तो हम इसको फॉर्मेट करते हैं, उसके बाद चेक करते हैं कि इसको इस मोबाइल में आवाज़ आता है कि नहीं। बहुत सा मोबाइल में प्रॉब्लम ये होता है कि चलता है, इनकमिंग बात होता है बट स्पीकर ऑन करने पर आवाज़ नहीं आता। तो इसमें भी सेम प्रॉब्लम है। ओप्पो में अधिकतर ओप्पो में ज़्यादा आता है, A54 A55 में ये सब में। तो इसको फुल फॉर्मेट किए हैं। तो देखिए वेब डाटा रीसेट हो रहा है। इसको हमने चेक किया कि स्पीकर इसका सही है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है। इसको मोबाइल को खोले, स्पीकर भी चेंज किया, स्पीकर से भी कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो लास्ट में इसको हम हार्ड रीसेट कर रहे हैं। गाइस अगर आपके पास यही ओप्पो A54 मोबाइल है तो इसको हार्ड रीसेट करने के लिए आपको डायल करना होगा। डायल कुछ नहीं करना है, बस पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को दबाए रखना है। गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ओप्पो A54 का पैटर्न अनलॉक, पासपोर्ट अनलॉक कैसे करना है आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। तो गाइस सिंपली मोबाइल को क्या करना है, ऑफ़ कर देना है। अगर आपके मोबाइल में पासपोर्ट लगा हुआ तो ऑफ़ करके पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है। जैसे ही ऊपर लिखा हुआ आएगा पावर बटन को रिलीज़ कर देना है और वॉल्यूम अप बटन को दबाए रखना है। तो आपका मोबाइल जो है रिकवरी मोड में चले जाएगा। उसके बाद अपना वहाँ से आप फॉर्मेट वेब डाटा रीसेट कर सकते हैं। पैटर्न अनलॉक, पासपोर्ट अनलॉक, पिन अनलॉक वैसे ही इस विधि मेथड द्वारा आप कर सकते हैं। तो अभी मोबाइल ऑन होने में थोड़ा वेट लगेगा, आपको पूरा सेटअप करके दिखाएंगे। ओप्पो A54 है, A53 ये A54 मॉडल है। तो वीडियो को स्किप किए हैं। तो गाइस ये देखिए सिंपली मोबाइल ऑन हो चुका है। अभी आपको आगे का सेटअप करके बताते हैं। नेक्स्ट करना है, उसके बाद टर्म एंड कंडीशन पे ऑल क्लिक करके नेक्स्ट, स्किप, उसके बाद एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पर अगर आप पासपोर्ट रखना चाहते हैं तो रखिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। इसको नेक्स्ट करते हैं, फिर नेक्स्ट, वेलकम, गेट स्टार्ट। ये देखिए मोबाइल ऑन हो चुका है। इस बार जीमेल आईडी हम पहले से रिमूव कर दिए थे इसमें, इसीलिए इसमें जीमेल आईडी नहीं मांगा। अगर सेटिंग रिस्टोर करते हैं तो पहले आप जीमेल आईडी को रिमूव कर दीजिए, नहीं तो बाद में FRP लॉक फंस सकता है। तो अगर इसको हम चेक करते हैं, अबाउट ओप्पो A54 मॉडल दिखा दिया है। उसके बाद साउंड बजा के आपको चेक करा देते हैं। गाइस इसको हमने चेक कर लिया है, बिल्कुल साउंड आ रहा है। जो पहले साउंड नहीं आता है यूट्यूब चलाने पर आ रहा है।